हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आज हम इस वीडियो में जानेंगे अगर आपको बदलते मौसम के कारण जुकाम, छींक और बुखार की समस्या है तो ऐसे करें बचाव। मौसम के बदलाव के कारण कई तरह की बीमारियां हमें घेर लेती हैं। दरअसल मौसम जब अचानक से बदलता है तो हमारी बॉडी इस परिवर्तन के लिए तैयार नहीं रहती है और इसी कारण जुकाम, बुखार, छींक, नाक बहना ऐसी कई परेशानियां हो जाती हैं। सर्दी और गर्मी के मौसम में बदलाव की वजह से अक्सर वायरल बुखार लोगों को अपनी चपेट में ले लेता है। इसका खतरा उन लोगों को सबसे ज़्यादा होता है जिनका इम्यून सिस्टम कम होता है या जिन्हें पहले से कोई बीमारी होती है। इस तरह के वायरल इन्फेक्शन से बचाव के लिए आपको कुछ बातों का ख्याल रखना चाहिए। चलिए हम बताते हैं किन किन बातों का आपको ख्याल रखना चाहिए। पहला तो है इन्फेक्शन से बचें। जब मौसम में बदलाव होता है तो वायरल इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। इसके कारण कॉमन कोल्ड या जुकाम हो जाता है और नाक भी बंद हो जाती है। इसके अलावा छींकें आने लगती है और खांसी भी हो सकती है। कई बार कुछ लोगों में गला खराब होने की भी प्रॉब्लम हो जाती है। ऐसे में मौसम के बदलाव के समय आपको इन इन्फेक्शन से बचना चाहिए और साफ सफाई का विशेष ख्याल रखना चाहिए। बाद में है बेमौसम की चीज़ों का सेवन ना करें। कई बार जब हम बेमौसम की चीज़ों का सेवन करते हैं, जैसे गर्मियों की शुरुआत में ही खूब सारा ठंडा पानी पीना, आइसक्रीम, कुल्फ़ी खाना या बेमौसम के फल और सब्जियों का सेवन करना, तो भी वायरल रोगों का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए इस मौसम में आपको मौसमी चीज़ों का ही सेवन करना चाहिए। मौसमी फलों और सब्जियों के सेवन से बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और इस तरह से वायरल इन्फेक्शन का खतरा कम हो जाता है। बाद में है खांसते छींकते समय रुमाल का यूज़ करें। मौसम के बदलाव के टाइम वायरल इन्फेक्शन के जीवाणु ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। इसलिए इस मौसम में पब्लिक प्लेस पर छींकते या खांसते समय आपको हमेशा रुमाल का यूज़ करना चाहिए। छींकते समय मुंह पर रुमाल रखने से आप और आपके साथ साथ बाकी लोगों को भी वायरल इन्फेक्शन से खतरा कम हो जाता है। इस मौसम में वातावरण में मौजूद वायरल एक दूसरे में सांस के जरिए छींकने से या खांसने पर ड्रॉपलेट्स द्वारा फैलता है। इसे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन का वायरस भी कहा जाता है। बाद में है साफ सफाई का विशेष ध्यान दें। वायरल बीमारियों का सबसे ज़्यादा खतरा उन लोगों को होता है जो अपने बॉडी और अपने आसपास की सफाई का ध्यान नहीं रखते, क्योंकि मौसम के बदलाव के समय बीमारी के जीवाणु ज़्यादा एक्टिव होते हैं। इसलिए इस समय साफ सफाई का विशेष ख्याल रखना चाहिए। रोज़ाना साबुन से नहाना, कपड़े धूप में सुखाना, बाथरूम और टॉयलेट की अच्छी तरह से सफाई करना, खांसते और छींकते समय मुंह पर रुमाल रखना, etc. बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। इसके अलावा सब्जियों को धोकर पकाना और खाने से पहले हाथ धोना भी बहुत ज़रूरी है। वायरल इन्फेक्शन के कुछ लक्षण हैं, जैसे कि गले में खराश और दर्द, जुकाम होना, आँखों में जलन, लाली और खुजली, सिर दर्द और तेज़ बुखार। अगर आपको भी ये वायरल इन्फेक्शन हो गया है तो जल्द से जल्द आप अपने डॉक्टर से सलाह लें। आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।